गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हम अपना पार्ट नंबर 9 चिड़िया की बच्ची पढ़ रहे थे। हमने अपनी फर्स्ट वीडियो में क्या पढ़ा था कि जो एक माधव दास होता है उसने एक संगमरमर की नई कोठी बनवाई होती है, उसके सामने उसने एक बगीचा लगवाया होता है। उसे कला से बहुत प्रेम है, उसके पास धन की कमी नहीं है, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो उसके पास ना हो। उसे फव्वारों में उछलता पाना ही बहुत अच्छा लगता है। उसके पास समय भी काफ़ी है। शाम को जब गर्मी डल जाती है तब वो कोठी से बाहर चबूतरे पर अपना तख्त डलवाकर गलीचे पर बैठ जाता है। मसनद के सहारे गलीचे पर बैठता है। तो फिर जो वो प्रकृति है उसको निहारता है। फिर उसको ऐसा करते उसे ऐसे लगता है कि जैसे उसके मन को क्या है, तृप्ति मिल जाती है। अगर उसके मित्र होते हैं तो वो उनसे क्या है, बातचीत करता है। अगर नहीं होती तो वो हुक्के को अपने मुंह में डालकर ख्याल में स्वप्न के भांति गुजार देता है। जो शाम होती है उसको स्वप्न के भांति ही गुजार देता है। आगे क्या होता है कि मतलब वो बताता है कि कुछ बादल थे, जो घटा थी वो गहरी नहीं थी, धूप में प्रकाश जो है वो आ रहा था। माधव दास वहाँ पर बैठा था। कहते हैं कि फिर उनसे क्वेश्चन करती है कि उन्हें ज़िंदगी में क्या स्वाद नहीं मिला, कि कौन सी ऐसी चीज़ जो उन्हें नहीं मिली। सब कुछ था उनके पास पर फिर भी कुछ खाली सा था। इतना हमने अपनी फर्स्ट वीडियो में पढ़ा था। आगे हम आज कंटिन्यू करेंगे। आगे देखो। उस दिन संध्या समय उनके देखते देखते सामने की गुलाब की डाली पर एक चिड़िया आन बैठी। चिड़िया बहुत सुंदर थी। उसकी गर्दन लाल थी और गुलाबी होते होते किनारों पर जरा जरा नीली पड़ गई थी। पंख ऊपर से चमकदार से आए थे। उसका नन्हा सा सिर तो बहुत प्यारा लगता था और शरीर पर चित्र विचित्र चित्रकारी थी। चिड़िया को मानो माधव दास की सत्ता का कुछ पता नहीं था और मानो तनिक देर का आराम भी उसे नहीं चाहिए था। कभी पर हिलाती थी, कभी फुदकती थी। वह खूब खुश मालूम होती थी। अपनी नन्ही सी चोंच से प्यारी प्यारी आवाज निकाल रही थी। इसमें क्या बताया गया है कि उस दिन, जिस दिन बादल की बात करते हैं ना, कि कहते हैं कि उसी दिन शाम के समय देखते देखते एक गुलाब की डाली पर एक चिड़िया आन बैठी। जो चिड़िया थी वो बहुत ही सुंदर थी। उसकी लाल रंग की गर्दन थी। जब वो गुलाबी होने को आती तो उसकी जड़ी वो क्या है, नीली पड़ जाती। उसके पंख बहुत चमकदार थे। उसका जो नन्हा सा सिर था वो बहुत प्यारा लगता था। उसके शरीर पर चित्र विचित्र चित्रकारी, मतलब जैसे आप इस बुक के पर आपकी सबकी पिक्चर बनी होगी ना, वहाँ पर देखना कि वैसे कैसे डॉट्स जैसे ऐसे उसका शरीर था, जैसे उस पर क्या है, चित्रकारी की हो। उसको माधव दास की जो सत्ता थी उसके बारे में कुछ नहीं पता था। वो कैसा रहता है, मतलब कुछ भी मालूम नहीं था। उसने कहते हैं कि तनिक भी, मतलब थोड़ा टाइम भी उसने आराम नहीं करना चाहा। कभी अपने पर हिलाती, कभी फुदकती, कभी एक डाली से उस डाली पर बैठती, कभी उस पर बैठती। वो बहुत खुश लग रही थी तो वो अपनी नन्ही सी चोंच से प्यारी प्यारी आवाज निकाल रही थी। आगे है, माधव दास को वह चिड़िया बड़ी मनमानी लगी। उसकी स्वच्छता बड़ी प्यारी जान पड़ती थी। कुछ देर तक वह उस चिड़िया का इस डाल से उस डाल थिरकना देखते रही। इस समय वह अपना बहुत कुछ भूल गए। उन्होंने उस चिड़िया से कहा, आओ, तुम बड़ी अच्छी आई। यह बगीचा तुम लोगों के बिना सूना लगता है। सुनो चिड़िया, तुम खुशी से यह समझो कि यह बगीचा मैंने तुम्हारे लिए ही बनवाया है। तुम बेखटके यहाँ आया करो। तो क्या होता है कि जो माधव दास है
उसको चिड़िया को क्या है देखता है, उसे लगता है कि जो चिड़िया है वो बहुत मनमानी करती है, उसे वो बहुत ही प्यारी लगी। काफ़ी देर तक वो एक चिड़िया को एक डाल से दूसरी डाल तक थिरकते हुए देखता रहा। उसे देखते देखते वह अपना सब कुछ भूल गया। उसे कुछ नहीं पता चल रहा था कि वो कहाँ पर है ना, मतलब सब कुछ भूल गया। तो फिर उसने चिड़िया से कहा कि तुम बड़ी अच्छी आई हो, ये जो बगीचा है तुम लोगों के लिए ही है, तुम्हारे बिना तो ये बगीचा क्या है सूना लगता है। सुनो चिड़िया, तुम खुशी से यहाँ ये समझो कि ये बगीचा मैंने तुम्हारे लिए, मतलब तुम खुशी से यहाँ रहना, ये समझना कि जो मैंने बगीचा बनाया हुआ है मैंने तुम्हारे लिए ही बनवाया है। तुम बेखटके मतलब बिना किसी झिझक के यहाँ आया करो। आगे है, चिड़िया पहले तो असावधान रही, फिर जानकर कि बात उससे की जा रही है वह एकाएक तो घबराई, फिर संकोच को जीतकर बोली, मुझे मालूम नहीं था कि यह बगीचा आपका है, मैं अभी चली जाती हूँ। पल भर सांस लेने में यहाँ टिक गई थी। क्या होता है कि जब माधवदास उससे बात करता है तो पहला तो उसका ध्यान नहीं जाता कि शायद वो मुझसे ही बात कर रहा है, पर जब उसे मालूम पड़ता है तो फिर वो पहला तो क्या है घबरा जाती है, फिर मतलब थोड़ा अपने आप में कॉन्फिडेंस से लाकर बोलती है कि मुझे पता नहीं था कि ये बगीचा आपका है, मैं यहाँ से चली जाती हूँ। पल भर मतलब थोड़े टाइम लिए मैं यहाँ अपनी सांस लेने के लिए, मतलब आराम करने के लिए यहाँ टिक गई थी। आगे है, माधवदास ने कहा, हाँ बगीचा तो मेरा है, यह संगमर की कोठी भी मेरी है, लेकिन इस सब को तुम अपना भी समझ सकती हो, सब कुछ तुम्हारा है। तुम कैसी बोली हो, कैसे प्यारी हो, जाओ नहीं बैठो, मेरा मन तुमसे बहुत खुश होता है। तो फिर जब वो चिड़िया होती है उसे कहती है कि मुझे पता नहीं था, मुझे मालूम नहीं था कि ये सब बगीचा आपका है। तो फिर क्या होता है कि माधवदास कहता है कि हाँ ये बगीचा तो मेरा ही है, ये मेरी कोठी भी मेरी है, लेकिन तुम क्या है इसे इन सबको अपना समझ सकती हो, सब कुछ क्या है तुम्हारा है। तुम बहुत बोली हो, तुम बहुत प्यारी हो, जाओ नहीं बैठो मेरे पास, मेरा मन तुमसे बहुत खुश होता है। ठीक है बच्चों, तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।